आज फतेहपुर सीकरी में बारिश होने से मोहल्ला बनी इजराइल में गिरी पुरानी सिराज बिल्डिंग गिरने से मची अफरा तफरी। बिल्डिंग में रहने वाले लोगों ने अपना मकान को छोड़कर बाहर आए और आसपास के लोगों ने डर की वजह से अपने मकान छोड़े और बिल्डिंग गिरने से किसी को चोट नहीं आई। लाइव न्यूज से नदीम की रिपोर्ट।